हमने अक्सर वेंटिलेटर नामक शब्द को किसी न किसी के मुंह से सुना होगा। कभी आपने अपने रिश्तेदारों या डॉक्टर या किसी भी न्यूज़ चैनल पे इसके बारे में ज़रूर सुना होगा। लेकिन क्या आप इस शब्द के बारे में जानते हैं? क्या आप जानते हैं कि वेंटिलेटर काम क्या करता है और किन मरीज़ों में इसका इस्तेमाल होता है? आज मैं डॉक्टर शिवानी हेक्सा हेल्थ से आपको वेंटिलेटर के बारे में संपूर्ण जानकारी दूंगी। वेंटिलेटर एक मशीन है जिसका इस्तेमाल हॉस्पिटल्स में उन मरीजों के लिए किया जाता है जो सांस लेने में सक्षम नहीं होते हैं या जिनके फेफड़े प्राकृतिक रूप से ऑक्सीजन को पूरी बॉडी में सप्लाई नहीं कर पाते हैं। जब कोरोना हुआ था तो आपने ज़रूर न्यूज़ चैनल्स पे ये सुना होगा कि भारत में वेंटिलेटर की कमी हो गई है या वेंटिलेटर की कमी के कारण मरीजों को इलाज नहीं मिल पा रहा है। ये वेंटिलेटर मशीन उस समय पर उन्हीं मरीजों को चाहिए थी जिनके लंग्स में कोरोना वायरस का संक्रमण होने के कारण सांस भरपूर नहीं आ पा रही थी। वेंटिलेटर मशीन के और भी नाम हैं, जैसे कि ब्रीदिंग मशीन, मैकेनिकल वेंटिलेशन या रेस्पिरेटर। इन मशीनों को हॉस्पिटल में आमतौर पर पाया जाता है। कोविड के समय पर इन मशीनों को घर पर भी इंस्टॉल किया गया था, लेकिन इसको पूरी तकनीकी जांच के बाद ही घर पे इंस्टॉल किया जा सकता है। वेंटिलेटर मशीन में डॉक्टर अपनी समझ के हिसाब से जितनी मरीज को ज़रूरत है उतने प्रेशर के हिसाब से ऑक्सीजन को सप्लाई करते हैं। वेंटिलेटर मशीन से ऑक्सीजन मरीज के फेफड़ों तक पहुंचती है और शरीर से CO2 गैस को मरीज के शरीर से बाहर निकालती है। CO2 गैस का निकलना भी शरीर से ज़रूरी है। यदि CO2 गैस नहीं निकलेगी तो जो मरीज़ के अंग हैं वो धीरे धीरे खराब होने लग जाएंगे। जैसे कि मरीज़ के शरीर का फेफड़ा ढंग से काम नहीं कर रहा है तो उस सिचुएशन में CO2 भी मशीन के द्वारा ही निकाली जाती है। वेंटिलेशन मशीन का प्रेशर हर मरीज के लिए अलग अलग होता है। ये डॉक्टर तय करता है कि किस मरीज को कितने प्रेशर के साथ ऑक्सीजन देनी है। ऑक्सीजन के साथ साथ वेंटिलेशन मशीन से हीट और मॉइस्चर भी दिया जाता है। हीट और मॉइस्चर देने की ज़रूरत इसलिए है ताकि बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन रहे। कुछ मरीजों में वेंटिलेटर ज़्यादा समय के लिए चाहिए होता है, कुछ मरीजों में कम समय के लिए चाहिए होता है। वेंटिलेटर मशीन दो तरह से संचालित होती है, एक बिजली से, एक बैटरी से। जो बैटरी वाली वेंटिलेटर मशीन्स होती हैं वो आपको ज़्यादातर एम्बुलेंस में ही मिलेंगी। बिजली से संचालित वेंटिलेटर मशीन्स आपको घर पे या फिर हॉस्पिटल्स में मिल जाएंगी। वेंटिलेटर मशीन्स पे जो मरीज़ हैं उनको ऑक्सीजन की सप्लाई या तो मास्क के थ्रू दी जाती है या एंडोट्रेकियल ट्यूब्स के थ्रू दी जाती है। जब मरीज को ऑक्सीजन सप्लाई होती है उस समय पर मरीज ना खा सकता है ना बोल सकता है। जो हल्की फुल्की बातें या भोजन जाता है वो सिर्फ और सिर्फ एंडोट्रेकियल ट्यूब के थ्रू दिया जाता है। ये एंडोट्रेकियल ट्यूब पतली पाइप जैसा दिखता है जो आपके नाक के थ्रू आपके गले से नीचे जाता है। इसके थ्रू ऑक्सीजन की सप्लाई होती है। वेंटिलेटर मशीन का उपयोग उन मरीजों में किया जाता है जिनको स्ट्रोक, COPD या फिर उनको अपर स्पाइनल इंजरीज हो गई हों या फिर उन मरीज़ों में जिनको प्री मैच्योर लंग डेवलपमेंट हो या जिनका लंग कोलैप्स हो गया हो, जिनको लंग इन्फेक्शंस हों, इन मरीज़ों में वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि इनके लंग्स में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली असर होता है।
वेंटिलेटर की ज़रूरत मरीज़ों को अक्सर सर्जरी से पहले, सर्जरी के दौरान या सर्जरी के बाद कभी भी पड़ सकती है। वेंटिलेटर मशीन के कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी होते हैं। जब मरीज़ लंबे समय तक वेंटिलेटर मशीन पे रहता है तो मरीज़ को सांस लेने में मशीन का उपयोग करना पड़ता है, जिसकी वजह से मरीज़ को साइनोसाइटिस, निमोनिया, ये इन्फेक्शन होना आम बात है। कई मरीज़ों को लंबे समय तक वेंटिलेटर पे रहने के कारण मसल इनएक्टिविटी की वजह से मसल वीकनेस हो जाना, न्यूरल कोऑर्डिनेशन में डिस्टर्बेंस होना, न्यूमोथोरैक्स हो जाना, ये सारे परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। उम्मीद करती हूँ कि वेंटिलेटर मशीन के बारे में जो हमने आपको जानकारी दी है वो आपकी मदद करेगी। अब कभी भी आपको अगर डॉक्टर बोले कि मरीज़ को वेंटिलेटर मशीन की ज़रूरत है तो आप घबराइएगा मत। वेंटिलेटर एक लाइफ सेविंग मशीन है। आपके मरीज़ को ये जल्द से जल्द बेहतर होने में ही मदद करेगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि ये महत्वपूर्ण जानकारी उन तक भी पहुंचे। हमारे चैनल हेक्सा हेल्थ को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको ये इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। थैंक यू।